ये पता नहीं क्या है। चलते हैं भाई, पाछे से ऐसे लगता है कि कोई मेरे को फॉलो कर रहा है। लाते हैं इंसान को, जब वो मर जाता है तो इसी में लिटा के लाते हैं। यहाँ ये मेन जगह ये है, यहाँ इसको बोलते हैं, मैं अस्थिया बोलता था, ये घड़ा है। चलो ये अभी यहाँ पे देखिए, ये क्या है, ये भी का है, ये भी का है। जस्ट लगता है की आवाज़ आ रही है यार, रोने की, रियल में बता रहा हूँ। अब मेरे को सच्चाई पता चल, आवाज़ तो भाई आवाज़ आ रही, लगता है कोई मेरे को पुकार। तो भाई इस साइड प्रूफ है, और टाइम हो गए हैं 12:41। क्या यार, कुछ ना कुछ एक्टिविटी होती है। मैं अभी वीडियो बंद। जय जोहार। आशा करता हूँ कि आप जो मुझे देख रहे हैं, आपकी और आपके परिवार में रहने वाले सदस्यों की तबीयत ठीक हो। मैं आज, मेरा नाम नरेंद्र कोल है। मैं आज रीवा से बुढ़वा जाने वाली रोड पे एक नदी पड़ती है, उसी नदी पे मैं यहाँ जो एक्टिविटी होगी, यहाँ के शमशान घाट में जो एक्टिविटी होगी, आपसे रूबरू कराऊंगा। मैं अभी उसी नदी के पुल में हूँ, आप लोग पीछे देख सकते हैं। और इस पुल के नीचे शमशान घाट है, जो मैं बैक कैमरा से आपको दिखाता हूँ। ये जो नीचे दिख रहा है, ये यहाँ पे जैसे ये यहाँ पे लोग को जलाते हैं, और ये सब शमशान घाट ही है। नीचे पूरा जितने भर स्पेस बचा है, नीचे जगह है, ये पूरा यहाँ शमशान घाट है। यहाँ लोगों को जलाया जाता है, लोगों को मरने के बाद यहीं पे लाया जाता है। यहाँ पे जो जगह है, ये जो पूरा दिख रहा है, वहाँ पर ये यहाँ पे अस्थि पड़ी है। यहाँ पे ये जो जिससे लाते हैं, लोग मर जाते हैं तो इसी से लोगों को यहाँ पे लाते हैं। तो मैं जाके नीचे भी जाके वीडियो बनाऊंगा, तो आप देखते रहिए ऐसे। A few minutes later. तो मैं भी, यही रास्ता है नीचे नदी की ओर जाता है। तो अभी आराम से बात करूंगा, क्योंकि यहाँ पे लोग हैं ना, तो उनको पता ना चले। तो अभी मैं जा रहा हूँ नदी की ओर। ये नीचे ही नदी है, ये यहीं से लोगों को ले जाते हैं। और इस साइड भी शमशान है और इस साइड भी शमशान है, दोनों साइड शमशान है। यहाँ भी इस साइड भी लोगों को ले जाते हैं और इस साइड भी लोगों को ले जाते हैं। ये यहाँ पे ये जो है, आगे तो गाड़ी चल रही है, पुल में सड़क है, वहाँ पे गाड़ी चल रही है। इस साइड जो ये दिख रहा है, इस साइड भाई पीछे से आवाज़ आई है यार, पीछे से आवाज़ आई थी मेरे इस साइड से। भाई आते ही डराने लगे भाई, यहाँ तो कुछ है भाई, मेरे ख्याल से आवाज़ आई है। वो जो दिख रहा है, ये क्या है, कहाँ है ये, यहाँ ये सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है, ये पता नहीं क्या है। चलो पास में जाके देखेंगे, सफ़ेद सफ़ेद सही में कुछ है भाई, वो सफ़ेद सफ़ेद दिख रहा है, पास में जाके पता चलेगा। अभी इस साइड में शमशान है, सोचो। और मैं आज सही एकदम से डर गया, ये पीछे से अचानक आवाज़ आई है। चलो यार, दिखा तो कुछ नहीं पर आवाज़ आई है। इस साइड भी शमशान घाट है और इस साइड भी शमशान घाट है। अब चलो मैं इसी साइड जाता हूँ सबसे पहले। ये यहाँ पे ब्रश टूटा हुआ, तो भाई इसको ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ एक्टिविटी हो रही है। यहाँ पे बात कर रहा हूँ तो मेरा ध्वनि का परिवर्तन हो रहा है, मतलब प्रतिध्वनि जिसे बोलते हैं। मेन ध्वनि के अलावा मेरी दूसरी ध्वनि भी आ रही है। यहाँ पास खड़े होकर बात कर रहा हूँ तो ये पुल है, सोचो ये पुल है, इसके ऊपर से गाड़ी चल रही है और यहाँ कुछ महसूस भी हो रहा है। और यार ये क्या है भाई, यार कुछ चमक रहा था यहाँ पास,
यहाँ पास कुछ चमक रहा था, मेरे को पता नहीं। दोनों साइड से सोच लो, दोनों साइड शमशान है। मैं सोच रहा हूँ इस पुल के नीचे हूँ, मैं सोचता हूँ इस साइड शमशान में जाऊँगा चेक करने, तो इस साइड से कुछ आ ना जाए। और मैं अकेला हूँ, सोचो डर भी बहुत लग रहा है। और यहाँ पे मछली है, आपको जूम करके दिखाऊंगा मछली। ये बैठी है, ये बैठी है, ये बैठी है मछली। चलो अभी इस साइड शमशान है, सोच लो। और ऊपर जो लोग हैं, ऊपर लोग भी हैं, ऐसे चौकी है, तो वहाँ पे 3 लोग हैं। वो मेरे को बताएं कि अभी ये कल परसों ही लोग, मतलब कोई मर गया है, मतलब कोई ख़त्म होकर किसी की डेथ हो गई है, तो उनको कल परसों ही लाया गया था। अरे भाई मेरे को यार अचानक आवाज़ आ जाती है तो डर लगने लगता है। तो पता नहीं कहाँ पे उनको जलाए थे। और पूरा शमशान दिखा दूँ, ये जो है यहाँ पे शमशान है, यहाँ पे जलाया जाता है। अभी मैं उसी ओर जा रहा हूँ, बाकी वहाँ पास जाके क्या करूँगा, मैं इसके बारे में जानता ही नहीं। मैं बस दिखा दूँ कि मैं शमशान में ही हूँ, और ये सिर्फ मेरा प्रूफ है। और टाइम हो गए हैं 12:41, और मैं ऊपर लोग हैं उनसे भी बता दूँ, उनसे भी पूछवा दूँगा कि अभी टाइम क्या हो रहा है। मोबाइल में बता रहा है कि 12:41 है, और मेरे को अभी यहाँ पे कुछ नहीं दिखा है। अभी पीछे एक्टिविटी हुई थी, आवाज़ ऐसी आई थी जैसे कुछ गिरा हो, पत्थर जैसे। तो अभी यहाँ पास ये जो ये पड़ी हैं, अब ये लकड़ियाँ रखी हैं, ये शमशान, ये जो क्या बोलते हैं इसको, हमारे यहाँ खोरिया बोलते हैं इसको, मतलब ये क्या कटोरी बोलते हैं, और हम लोग बघेली में इसको खोरिया बोलते हैं। लाते हैं, और जैसे कि ये अस्थियाँ जिसमें लोग को, मतलब जो मरते हैं उनको लाते हैं लोग। 4 कंधों में 4 कंधे होते हैं भाई। पाछे से ऐसे लगता है कि कोई मेरे को फॉलो कर रहा है, मतलब मेरा थोड़ा बात करने का तरीका कुछ अलग है, तो आप लोग समझ सकते हैं। इसमें लाते हैं इंसान को, जब वो मर जाता है तो इसी में लिटा के लाते हैं। आवाज़ें तो आ रही हैं भाई, और ऐसी मतलब वो जगह नहीं मिल रही जहाँ लोगों को जलाते हैं, मतलब ऐसी जगह है, यही जगह है, पर अब यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है ना। बहुत से लोग बोलते हैं कि अगर अचानक से कोई सुगंध आ जाए तो यहाँ वहाँ पे कुछ है, ऐसा बोलते हैं, मतलब भूतों का संकेत है ये। पर अभी मेरे को सुगंध आई अचानक से, पर पता नहीं यार होगा या ना होगा, पर है यार तो मेरे को दिखे। मैं तो उसी चीज़ पे विश्वास करता हूँ जो दिखती है मेरे को, जिसमें सच्चाई है। तो यार भाई मैं देखने आया हूँ, तो यार दिखे और मेरे कैमरे में कैप्चर हो का है। ये जो कंबल है, इसमें ये कंबल है, ये तकिया है, ब्लैंकेट और क्या बोलते हैं, पिलो इंग्लिश में से कुछ है, इसको बोलते हैं। ये लगता है अभी किसी को लाया गया है, ये अभी का मेरे को लगता है। नहीं, ये अभी का नहीं है, फंसा हुआ है, बहुत दिनों का है। और इसके अलावा बहुत सी, मतलब नदी खुल चुकी थी ना एक बार, तो बहुत से लकड़ियाँ जो होगी, और मतलब बहुत कुछ धुल गया होगा यहाँ पास, जो मतलब जो चिन्हारी रही होगी। ये आवाज़ पीछे से आ रही है यार, कौन है यार, दिखे यार, मतलब अचानक यार कुछ ऐसे लगा के रखे हैं इसमें। अभी तक तो कुछ नहीं देखा। सोच लो 12:45 हो गए, सोच लो 12:46 हो गए। ये देखिए, ये मेरे को ऐसा लगा कि यहाँ पास कुछ ऐसा होगा, पर यहाँ पे क्या है, ये मुकुट है जो शादी वाला होता है, उसको डंडे में लगा के झुला दिए हैं। और दूर से ऐसा लगता है कि किसी का झंडा हो, किसी का ध्वज हो जिसको बोलते हैं। और जाके ऊपर से देखते हैं, पास से देखते हैं अब कि कुछ है। अब इस साइड जाते हैं यार। अभी तक तो मेरे को कुछ नहीं दिखा, और जो दिखेगा तो मैं वही दिखाऊंगा भाई, अपने से ऐड कुछ नहीं करूंगा। यहाँ ये मेन जगह ये है, यहाँ पे लोगों को जला सकते हैं, क्योंकि ये स्पेस जो है वो बराबर है। हाँ,
ये जगह, ये मेन जगह, ये मर्ग, ये है जहाँ पे जलाते हैं। ये हाँ अर्थिया इसको बोलते हैं, मैं अस्थिया बोलता था। ये घड़ा है। मैं यार मेरे को वही नहीं आता ना ध्यान ही नहीं आता, भूल जाता है मेरे को। ये यहाँ पे वो यहाँ पे ऐसा है, लगता लगता है मेरे को कि ये यहाँ पे अभी किसी को जलाया गया है। अभी अभी जस्ट अभी किसी को जलाया गया है यहाँ पे। और मैं पास से नहीं दिखाऊंगा, मैं दूर ही रहूँगा उनसे, क्योंकि ये अभी नई नई साबुन पड़ी है यहाँ पे। ये जो है साबुन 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 ये साबुन है, ये नई नई पड़ी है। और ये यहाँ पे दवाई पड़ी है, दवाई की वो देखो। और यहाँ पे जो है ये नया नया अभी, ये देखिए ये कुछ है। अरे अच्छे से जूम करने से वहाँ पे छोटा सा गड्ढा है, और यहीं पे ये साल, ये नया नया है। सोचो मैं उसी जगह पे आ गया हूँ, सोच लो। ये अभी यहाँ पे देखिए ये क्या है। ये अभी का है, अभी का है। जस्ट लगता है कि आज ही का, मतलब आज कल का ही है। मेरे को बताए थे कि लोग अभी एक ये राख उठी है, यहाँ से राख उठाएंगे। तीसरा दिन था, राख आज ही उठाए हैं, आज ही यहाँ पे उठी है राख। तो अभी यहाँ पे चूड़ी पड़ी है। चूड़ी है क्या है ये जो दिख रहा है नीचे, ये गोल गोल टाइप। आवाज़, तो भाई आवाज़ आ रही है यार, लगता है कि भाई मेरे को डर लगने लगा यार, डर लगने। ये भाई ये क्या है भाई यार। मेरे को दूर, यहाँ से दूर जाना है, मेरे को ऊपर जाना है दूर। भर आवाज़ आती है भाई, आसपास देखते रहूँ यार। मतलब पास से नहीं, दूर से आती है आवाज़, ऐसे लगता है कोई मेरे को पुकार। भाई इस साइड से आवाज़ आ रही है, इस शमशान से नहीं आ रही, उस शमशान से, उस शमशान से आ रही है भाई आवाज़ यार। ये क्या है भाई यार। रोने की आवाज़ आ रही है यार, रोने की, रियल में बता रहा हूँ। अब मेरे को सच्चाई पता चल गई यार कि कुछ ना कुछ एक्टिविटी होती है। मैं अभी वीडियो बंद। दोस्तों इस वीडियो का अगला सीन आपको तीसरे पार्ट में मिलेगा, क्योंकि अभी बहुत कुछ देखना बाकी है मेरे साथ। अभी भी मतलब अभी अगला शमशान बाकी है, तो वहाँ भी मेरे को जाना है। तो वो सीन आपको अगले तीसरे पार्ट में मिलेगा, क्योंकि इसमें भी ज़्यादा टाइम लग गया है, इसमें भी थोड़ा बहुत कुछ हुआ है। तो आपको अगला सीन तीसरे पार्ट में मिलेगा। तो उसको ऐसे ही देखते रहें, और लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।